हेलो दोस्तों, यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं लक्ष्मण जगेला पॉजिशन यूजर। आज हम सर्दी खांसी का आयुर्वेद औषधियों से योग बनाएंगे, जिसमें कौन कौन सी आयुर्वेद औषधि लगती है ये हम आपको बताएंगे। ये शुंठी चूर्ण है, सीतोपलादी है, पीपली चूर्ण है और ये त्रिकटु चूर्ण, ये गुदंती भस्म है, श्वास कुठार है और ये वंशलोचन है। इन सभी दवाइयों की निश्चित मात्रा से हम आयुर्वेद सर्दी खांसी ज्वर का एक बहुत अच्छा योग बनाएंगे, जो सर्दी खांसी के लिए बहुत ही उपयोगी है। इस प्रकार से ये योग बनेगा, जो इस योग को हम ये वयस्क के लिए इतनी मात्रा लेना है और सुबह शाम शहद के साथ इसका सेवन करेंगे, जिससे हमें सर्दी खांसी में एक चमत्कारिक लाभ होगा। जय आयुर्वेद, जय भारत।